Assalamu alaikum class 10, hope you will be good. We are doing unit number 4, first aid. We have done reading question answers on given in your text, and today I am going to start book exercise. It's on page number 42. Today date is 6-7-2020. It's my 20th lecture and day is Thursday. See question number A. Many fields have a specialized vocabulary. Identify specialized vocabulary related to medical field in the text. So in the text, in the chapter, we have read about medical field ke baare mein padha hai, first aid ke baare mein padha hai. So we will write about the vocabulary related to medical field. The words are given, specialized words are given, then what I think it means, what it does mean, ki inka kya matlab hai, such as scraps, yani jo kharashe lag jati hain, scraps, damaged skin, cuts, injuries, infection, being infected by germs, yani germs se jo infect ho jata hai usko infection keh rahe hain, disease condition, ke bimari ki jo surat hal hoti hai usko hum infection kehenge, ointment, grease, medical paste applied on wound, yani zakhm pe jo medical paste hum lagate hain usko hum ointment yani marham bolte hain, bandage, strip to cover the wound, yani zakhm ko cover karne ke liye jo strips hoti hain usko bandage kehenge, strip of material for binding a wound, यानी ज़ख़म को बांधने के लिए जो strips होती हैं या material होता है उसको हम bandage कहेंगे, dressing material placed on wound are bandages, stitches यानी सीना, swing of a needle, single movement of thread in and out of a fabric, यानी जो भी fabric है उसके अंदर और बाहर जो हम थ्रेड को लेके जाते हैं यानी सीने को हम स्टिचिंग बोलते हैं. दीज आर द वर्ड्स गिवन इन योर क्वेश्चन नंबर ए. सी क्वेश्चन नंबर बी. कंप्लीट द मिसिंग लेटर्स इन द वर्ड्स बिलो टू मैच द मीनिंग गिवन ऑन द राइट. वर्ड्स आर गिवन एंड मीनिंग्स आर गिवन ऑन राइट साइड. ऑल दिस वर्ड्स हैव प्रीफिक्स दिस, सो वी विल राइट द प्रोफिक्स दिस. प्रोफिक्स जो दिस है उसको लगा के हम जो मिसिंग लेटर्स हैं उनको कम्प्लीट करेंगे और उन लेटर्स के आगे उनके मीनिंग्स दिए हुए हैं. जितने भी वर्ड्स हैं उनको कम्प्लीट करेंगे और उनके मीनिंग्स उनके सामने ही दिए हुए हैं. सच एज फर्स्ट वर्ड इज डिसलोकेट, DISL, वी विल राइट हेयर एज मिसिंग लेटर. डिसलोकेट मीन्स टू पुट आउट ऑफ प्लेस. डिससेटिस्फाइड मीन्स टू बी अनहैप्पी. Distract means to divert. Disqualify, to exclude. Disbelieve, to doubt. Disapprove, to reject. So the meanings are given here and you have to write the missing words according to the meaning. Now use the above words in sentence. You have to make your own sentence, such as dislocate, dissatisfied, distract. These words are easy to make sentences. You have to try to make sentences to your own, and I am giving you this home task. Make sentences to your own. Question number D, further reading activity. Go through the list of idioms in a grammar book and find 5 idioms which start with 2 plus 2 infinitive. सो वी नो 2 प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब इज कॉल इन्फिनिटिव, यानी इन्फिनिटिव से जो idiom स्टार्ट हो रही हैं, phrasal verb स्टार्ट हो रही हैं, उनको हमने देखना है ग्रामर बुक में. राइट उर्दू इक्विलेंट्स ऑफ दीज idioms आल्सो, इनके उर्दू ट्रांसलेशन भी लिखनी है. सच एज टू ओ इज़ वो, कर्स बुरी बला है. वन idiom इज़ गिवन, एक idiom उन्होंने एग्जाम्पल में दिया हुआ है. हमने 5 idioms लिखने हैं. आई हैव रिटन दीज idioms ऑन बुक. I hope you will easily get them. If you want to write your own idiom, you can find the idiom from grammar book and you have to write it to your own. But condition is that you have to write the idiom with infinitives. 2 plus first form of verb will be there. Kya har ek idiom mein 2 plus first form of verb aani chahiye. Such as to error is human. Insaan khata ka putla hai. 2 plus first form of verb aayegi. Isi tarah to cast pearl before swam. Fans ke aage bean bajana. To kill 2 birds with 1 stone. एक पंथ दो काज.
टू थ्रो डस्ट इन वंस आइज, आँखों में धूल झोंकना, टू कैरी कॉयल्स टू न्यू कैसल, अपने बांस ब्रेली को. आई हैव रिटन फाइव, इफ़ यू वॉन्ट टू राइट योर ओन फाइव सेंटेंसेस ऑन फाइव idioms फ्रॉम योर ग्रामर बुक, यू कैन फाइंड इट. ओके, नेक्स्ट एक्टिविटी इज अबाउट रीडिंग कम्प्रीहेंशन. वी हैव रीड द कम्प्रीहेंशन, चूज द करेक्ट आंसर. इफ ब्लड स्पर्स आर कंटिन्यूस फ्लोइंग आफ्टर कंटिन्यूस प्रेशर, ऑप्शन सी, सीक मेडिकल असिस्टेंस. यानी मेडिकली मदर जो होती है असिस्टेंस, वो आप लेंगे. सेकेंड, थ्रू क्लीनिंग रिड्यूस द रिस्क ऑफ इन्फेक्शन एंड टेटनेस. इफ़ आ रैश अपीयर स्टॉप यूजिंग द ऑइंटमेंट. चेंज द ड्रेसिंग एट लीस्ट डेली, ऑप्शन सी. बैंड एड्स आर स्टिकी प्लास्टर्स आर यूज फॉर ड्रेसिंग स्मॉल वॉन्ड्स. आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन. सिक्स क्वेश्चन आर गिवन ऑन योर बुक एंड यू हैव टू गिव द आंसर दीज क्वेश्चन टू योर ओन. लेट मी शो यू. सी क्वेश्चन नंबर वन, यू शुड नॉट कीप चेंजिंग इफ द ब्लीडिंग हैज स्टॉप्ड. वाई? वी शुड नॉट कीप चेकिंग इफ द ब्लीडिंग हैज स्टॉप्ड बिकॉज इट मे डैमेज आर डिसलोक द क्लॉट दैट इज फॉर्मिंग एंड कॉज ब्लीडिंग टू रिज्यूम. यानी जो जख्म में जो खून जम रहा होगा वो उसको निकाल देगा और दोबारा से जो ब्लीडिंग है वो स्टार्ट हो सकती है. इसलिए हमें दोबारा जिस जगह हमने प्रेशर दिया हुआ है उसको बार बार ब्लीडिंग को चेक नहीं करना. वाई इट इज़ नेसेसरी टू कीप अवे सो फ्रॉम द वॉन्ड. इट इज़ नेसेसरी टू कीप अवे सो फ्रॉम द वॉन्ड बिकॉज इट कैन इरीटेट द वॉन्ड. सो इट शुड बी कीप आउट ऑफ द एक्चुअल वॉन्ड. कि हमें जो असल ज़ख्म है उससे सोप को दूर रखना है क्योंकि उससे इरीटेशन स्टार्ट हो सकती है वॉन्ड में. ज़ख्म में इरीटेशन हो सकती है इसलिए हमें उसे वहाँ से दूर रखना है. सी क्वेश्चन नंबर थ्री, हाउ इज़ एन एंटीबायोटिक क्रीम और ऑइंटमेंट गुड इन हीलिंग द वॉन्ड. एंटीबायोटिक और ऑइंटमेंट हेल्प टू कीप द सरफेस मॉइस्ट. दे हेल्प द बॉडीज नेचुरल हीलिंग प्रोसेस वर्क फास्ट. यानी इससे बॉडी का जो नेचुरल हीलिंग प्रोसेस है वो तेज़ हो जाएगा. वट शुड यू डू इफ यू आर एलर्जिक टू एडहेसिव मटेरियल यूज्ड इन मोस्ट बैंडेजेस. यानी अगर स्टिकी मटेरियल से आपको एलर्जी है तो आपको क्या करना चाहिए. वी शुड स्विच टू एडहेसिव फ्री ड्रेसिंग और स्टरलाइज क्लॉथ्स हेल्ड इन प्लेस विद पेपर टेप, गाज रोल और लूजली अप्लाइड प्लास्टिक बैंडेजेस इफ़ वी आर एलर्जिक टू द एडहेसिव मटेरियल इन डिफरेंट बैंडेजेस. See the next question. What do you need to see a doctor? When do you need to see a doctor? If the wound is not healing or you notice any redness, increasing pain, drainage, warmth or swelling, we should see our doctor. So if we have such symptoms or signs on our wound, then we have to go for our doctor. What should you first एड किट कंसिस्ट ऑफ. यानी फर्स्ट ऑफ एड किट जो है उसमें क्या आपके पास मौजूद है. द फर्स्ट एड किट शुड कंसिस्ट ऑफ द फॉलोइंग कंटेंट्स. फर्स्ट एड बॉक्स, बैंड एड्स, इलास्टिक बैंडेजेस, गॉस एंड एडहेसिव टेप, एंटीसेप्टिक वेब वाइप आर एंड कॉटन वूल, सेफ्टी पिंस एंड ट्वीजर्स, सीजर्स, लैटिस ग्लव, क्लेमिनाइन लोशन, क्लिनिकल थर्मामीटर, analgesic tablets. So all of these things are present in first aid box. All the six questions you have to do on your notebook and also write the sentences to your own. I have shown on your book. That is your home task. Allah Hafiz class.